अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। यहाँ पर बारिश हुई 1 जुलाई को गुजरांवाला में बहुत तेज़ बारिश हुई और पानी खड़ा था। मुझे बारिश बहुत ज़्यादा पसंद है और बारिश में नहाना भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए कि कराची में ही समंदर नहीं आता या लाहौर में ही नहीं आता। जब मानसून का मौसम होता है तो गुजरांवाला में भी समंदर आ जाता है। ये देख सकते हैं आप वीडियो में, यहाँ पर पानी खड़ा है। हाँ जी, ये तो बुलबुल की लेग है। और थोड़ा सा हम आगे गए तो यहाँ पर पानी बिल्कुल भी नहीं था, साफ शफाफ था, तो रोड बिल्कुल क्लीन था। यहाँ पर हमारा स्टॉप आ चुका था, तो हम यहाँ पर अपने स्टॉप पर उतर गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिम की, क्योंकि मेरी फ्रेंड की बर्थडे थी, एनिवर्सरी थी, तो ये हमारी लेडीज़ फिटनेस जिम है। यहाँ पर हम जिम आया करते थे, ये आप देख सकते हैं। तो ये मेरी फ्रेंड है और हमने मैचिंग ड्रेस किया हुआ था। ब्लैक ड्रेस नहीं मैं पहन सकी, आई एम वेरी सॉरी, जो कि मैंने ब्लैक बनाया था और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया भी था। ये मेरी फ्रेंड थी और यहाँ पर मेरी जिसकी बर्थडे थी वो मुझे बड़ा गले मिली, तबाह किया, और उनकी बर्थडे का ये वाला केक था। साथ में उन्होंने ये मैंगो का कुछ बनाया हुआ था, बड़ा मज़े का था, और साथ में चाइनीज़ चावल थे। खैर मुझे बहुत अच्छा लगा। आप बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी मिल सके। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।